अस्सलाम वालेकुम जी व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल किचन क्वीन। और मैं हूँ अफरीन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अच्छा जी व्यूअर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़े की जूसी एंड बहुत ही टेस्टी कलेजी, मटन कलेजी आज हम बनाएंगे। तो इंग्रेडिएंट्स आप सबसे पहले देख लीजिए, फिर हम बनाना शुरू करते हैं। ये मेरे पास कलेजी ली है मैंने। सबसे पहले कलेजी देख लें आप। इसमें मैंने लहसुन पूरा लेके ना उसको मोटा मोटा कूट के इसके अंदर डाल के रख दिया है। तकरीबन 10 मिनट के लिए हम रख के छोड़ेंगे और वॉश हम बाद में करेंगे। अभी ये वॉश इसको होना है। इसकी हल्की सी एक स्मेल होती है कलेजी की। तो अगर इस तरह से लहसुन मोटा मोटा कूट के ना ये देखिए आप डाल देंगे ना इसके अंदर और सारा मिक्स कर देंगे, तो फिर ये जो कलेजी है अच्छे से इसका जो होता है वो हल्की सी स्मेल वो ख़त्म हो जाती है। तो 10 मिनट के लिए हम छोड़ेंगे इसको लहसुन डालकर। और इसके अलावा मेरे पास ये फ्राई की हुई प्याज है, ये जाएगी इसके अंदर। और टमाटर लिए हैं प्री कट किए हुए मैंने। लेमन जूस है मेरे पास और योगर्ट लिया है मैंने। और स्पाइसेस में मेरे पास है गरम मसाला पाउडर, काली मिर्च पाउडर और साबुत गरम मसाला लिया है। कसूरी मेथी है मेरे पास, लहसुन अदरक का पेस्ट है मेरे पास और सुरख मिर्च और ये मेरे पास है हल्दी। अच्छा जी व्यूअर्स, अब हम बनाना शुरू करते हैं अपनी मसाला कलेची। चलें जी व्यूअर्स, जो कलेची में मैंने लहसुन पीस कर, साबुत लहसुन का एक जो होता है पीस कर, उसको मैंने इसमें शामिल किया था। 10 मिनट के लिए इसे छोड़ा था मैंने कवर करके। इसकी जो स्मेल है ये सारी निकल गई है। इससे हल्की सी जो स्मेल होती है कलेजी की वो ख़त्म हो जाएगी। अब हम इसे वॉश कर लेते हैं। बस ये देखिए कलेजी को मैंने वॉश कर लिया है। लहसुन लगा के रखा था 10 मिनट के लिए, अच्छी से वॉश हो गई है। बहुत देखिए नीट एंड क्लीन हो गई है हमारी कलेजी। अभी हम इसे करेंगे मैरिनेट। अपनी कलेजी को बोल में निकाल लेंगे। अब इसमें हम शामिल करेंगे, सबसे पहले मेरे पास योगर्ट है, ये डाल देंगे इसके अंदर। साथ में मेरे पास ये लहसुन अदरक का पेस्ट जो मैंने बनाया था ये जाएगा इसके अंदर सबसे पहले। फिर उसके बाद ये सुरख मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर और बस यही चीज़ें अभी ऐड करेंगे। बाकी मसाले जो रह गए वो बाद में हम इसमें ऐड करेंगे। इसके मिक्स कर देंगे अच्छे से। चलिए जी, इसको हमने मिक्स कर लिया। अब इसे कवर करके छोड़ देंगे तकरीबन 10-15 मिनट के लिए। और इतनी देर में हम अपना मसाला रेडी कर लेते हैं। चलें जी बस, इतनी देर में हमारी कलेजी जो मैरिनेट हो रही है, उतनी देर में हम अपना मसाला रेडी करते हैं। और मैंने डाल दिया ये प्याज जो मेरे पास है फ्राई की हुई, ये डाल देंगे। और साथ ही मेरे पास ये साबुत गरम मसाला है, साबुत गरम मसाला भी हम इसमें ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर को भी थोड़ा सा भून लेंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे तो मसाला रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा हम इसमें पानी मिक्स करेंगे ताकि हमारे जो टमाटर है ये सॉफ्ट हो जाए। बस लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे मेरे पास ये लेमन जूस, ये भी जाएगा इसके अंदर। इसे मिक्स कर देंगे हम और कवर कर देंगे तकरीबन 10-15 मिनट के लिए। जी बस ये देखो टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। थोड़ा सा हम और कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी कलेजी।
जो मैरिनेट हो चुकी है। ये देखिए, ये जाएगी स्टीम में। मिक्स कर देंगे इसको, कलेजी को अच्छे से। चलिए जी, थोड़ी सी बुनाई हम इसकी करेंगे, फ्लेम को थोड़ा सा तेज़ करते हैं। चलिए जी व्यूअर्स, ये देखिए कलेजी हमारी पकना शुरू हो गई है, लेकिन इसमें थोड़ा सा पानी भी हम ऐड करेंगे ताकि अच्छे से कुक हो जाए। तकरीबन 15 मिनट के लिए हम इसे कवर करेंगे मीडियम फ्लेम करके, और फिर चेक करेंगे। चलें जी व्यूअर्स, अब हम चेक करते हैं। तकरीबन 15-20 मिनट हो चुके हैं। कलेजी को चेक कर लेते हैं। पानी ड्राई हो चुका है बिल्कुल। जो मैंने 1 गिलास पानी इसमें ऐड किया था बिल्कुल ड्राई हो गया हुआ है। अब हम इसकी बुनाई करेंगे, और यहाँ पर मैं इसमें डाल दूँगी सब मिर्चें मेरे पास बारीक कटी में, लास्ट में डालेंगे। इसका बड़ा ही अच्छा फ्लेवर आएगा हमारी कलेजी में। और इसमें इसको अब हम भून लेंगे थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के, क्योंकि पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है। हल्का हल्का सा पानी का छींटा देते जाएंगे और उसको इसकी बुनाई होती जाएगी। चलें जी व्यूअर्स, अब अपनी कलेजी को हम कर लेते हैं अच्छे। ये देखिए कलेजी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ऑयल इसने छोड़ना शुरू कर दिया है। अच्छा जी व्यूअर्स, नमक मैंने इसमें ऐड बिल्कुल भी नहीं किया था। नमक हमेशा कलेजी में बाद में ऐड कीजिएगा, वरना पहले अगर ऐड कर देते हैं नमक तो फिर आपकी कलेजी जो बहुत हार्ड हो जाती है। मैंने थोड़े से पानी में नमक को मिक्स किया और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे। थोड़ी सी इसकी और बुनाई करेंगे अभी, ताकि जो ऑयल है वो सारा अच्छे से बाहर निकल आए इसमें से। और यहाँ पे एक चीज़ हम इसमें और ऐड करेंगे, मेरे पास गरम मसाला है वो भी जाएगा इसके अंदर अभी। और इसके अलावा गरम मसाला डाल दिया हमने, और इसके अलावा कसूरी मेथी है, ये डालेंगे इसके अंदर। इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है हमारी कलेजी में। 1-2 मिनट इसकी बुनाई करेंगे और मज़ीद, और फिर हम इसे करेंगे डिश आउट। देखिए ऑयल सारा बाहर निकल आया हमारी कलेजी का। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। अच्छे से बुनाई हो चुकी है, नमक भी इसमें मिक्स हो गया है जो हमने अभी अभी डाला था। तो चलिए जब इसे डिश आउट करके अपनी इसको कलेजी को। अस्सलाम वालेकुम जी व्यूअर्स, ये देखें हमारी मसाला कलेजी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बहुत मज़े की, बहुत यम्मी और बहुत जूसी कलेजी मेरी आज की बनी है। मेरे वाले तरीके से बनाइएगा, इंशाल्लाह बहुत अच्छी बनेगी। घर वाले शौक से खाएंगे। गेस्ट के लिए अगर बनाएंगे तो वो तो उंगलियां ही चाटते रह जाएंगे। बनाइए मेरे वाले तरीके से कलेजी और तारीफ़ें वसूल कीजिए। अब दीजिए मुझे इजाज़त। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। अब इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।